बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज काशिफ मजीद एंड वेलकम टू रिव्यूज उर्दू। दोस्तों, बड़ी कंपनियों में तो आपस में दौड़ लगी हुई है, तो इतने में मिड रेंज तबके के लिए भी कुछ होना चाहिए। कोई ऐसा फोन होना चाहिए जो वो अफोर्ड कर सकें, और लाजमी सी बात है फंक्शन भी उसमें अच्छे होने चाहिए। तो आज मैं ऐसा ही एक फोन लेके आया हूँ अनबॉक्सिंग के लिए, जो कि एक मिड रेंज में है। तो दोस्तों, ये है फीजी मोबाइल। तो दोस्तों, वो फोन है फीजी मोबाइल जो कि कम रेंज में है। वीडियो में इसके बारे में डिस्कस करते हैं, इसमें हमें क्या क्या फंक्शन मिलने वाले हैं और किस प्राइस में मिलने वाले हैं, और ये फोन कौन कौन सी एप्लीकेशन सपोर्ट करता है। तो ये फीजी मोबाइल है, M2 मॉडल है इसका, जो पाकिस्तान में सिर्फ 6500 रुपए की प्राइस में है। 1GB रैम के साथ 8GB मेमोरी है इसकी। ये मोबाइल फोन उनके लिए बेहतर है जो करीम ड्राइवर हैं, उबर ड्राइवर हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये करीम ड्राइवर की एप्लीकेशन सपोर्ट करता है। इसी के साथ उबर की भी एप्लीकेशन सपोर्ट करता है ड्राइवरों के लिए, जो कि इस रेंज में कोई भी मोबाइल नहीं सपोर्ट करता। और इसी के साथ PUBG लाइट भी आप चला सकते हैं 6500 रुपए की प्राइस में। तो देखते हैं इस वीडियो में इसमें मजीद हमें क्या फंक्शंस मिलने वाले हैं, देखते रहिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। अब हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, ये फीजी कंपनी का मोबाइल है, मॉडल इसका M2 है। अब इसको कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। पीछे इसकी मेन डिटेल्स लिखी गई हैं, हम वीडियो में देखते हैं। तो ये हमारे पास डिवाइस मौजूद है, इसको खोल के देख लेते हैं हम। इसमें रिमूवेबल बैटरी है, बैटरी आप रिमूव कर सकते हैं। ये इसकी बैटरी है, हम बैटरी डाल के देख लेते हैं। इसके अलावा यहाँ क्विक स्टार्ट गाइड है, बाकी कागजात हैं कुछ। हम डिवाइस को तब तक ऑन कर लेते हैं और मजीद कंटेंट देख लेते हैं। ये इसके साथ अलग से एक कवर दिया गया है, इसमें एक अदद सिलिकॉन पाउच दिया गया है। इसी के साथ ग्लास प्रोटेक्टर भी इसके साथ दिया गया है। मजीद हम बॉक्स में देख लेते हैं। यहाँ एक नॉर्मल किस्म के हेडफोन्स दिए गए हैं, यहाँ माइक्रो USB केबल दी गई है इसके साथ, और यहाँ एक नॉर्मल सा चार्जर है 1 एम्पेयर का। अब डिवाइस को ऑन कर लेते हैं। डिवाइस हमारे पास ऑन हो चुकी है। ये एक नॉर्मल डिवाइस है 6500 रुपए के रेट में, लेकिन इसमें जो एप्लीकेशन सपोर्ट है वो बड़े मोबाइलों वाली है। तो फ्रंट साइड पे इसका सिंगल कैमरा दिया गया है, इसी के साथ बैक साइड पे ड्यूल कैमरा सेटअप है LED फ्लैश के साथ। नीचे कंपनी का नाम मेंशन किया गया है। तो शुरू करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो इसमें 5.0 इंच का डिस्प्ले लगाया गया है, IPS डिस्प्ले है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 18.9% है। रेजोल्यूशन इसमें 480x960 की है। परफॉर्मेंस वाइज ये डिवाइस देखी जाए तो इसमें चिपसेट MT6580M की लगाई गई है। 1.2 GHz का प्रोसेसर लगाया गया है। इसमें जो हमें रैम मिलने वाली है 1GB की है, स्टोरेज इसमें 8GB की मिलने वाली है। इसमें आप कार्ड लगा सकते हैं 64GB तक का, और ये फोन ड्यूल सिम सपोर्ट है। कैमरे की अगर हम बात करते हैं तो फ्रंट साइड पे 5 मेगापिक्सल का कैमरा है। अगर हम बैक कैमरे की बात करें तो ड्यूल कैमरा सेटअप है। यहाँ पे एक कैमरा 8 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का है। बाकी इसमें एंड्रॉइड वर्जन हमें थोड़ा पुराना मिलने वाला है, एंड्रॉइड 8 ओरियो मिलने वाला है। बैटरी भी यहाँ हमें नॉर्मल मिलने वाली है, 2000 mAh की बैटरी मिलने वाली है। इसमें हमारे पास कलर मौजूद है ब्लैक कलर। मार्केट में इसके 4 कलर अवेलेबल हैं, एक गोल्ड कलर, दूसरा ब्लू कलर, तीसरा ब्लैक कलर, चौथा रेड कलर। हमारे पास अनबॉक्सिंग के लिए जो है वो ब्लैक कलर में है। ये है एक मिड रेंज फोन जो सिर्फ 6500 रुपए की प्राइस में है, जो PUBG लाइट भी चलाता है और करीम ड्राइवरों के लिए अच्छा है। ये करीम ड्राइवरों की एप्लीकेशन चलाता है, सपोर्ट करता है। तो ये थी अनबॉक्सिंग फीजी M2 की। और अगर आप ये डिवाइस खरीदना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ। डिवाइस के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिएगा। अपना ख्याल रखना। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।